Hey guys, anyone who stays near Rajouri Garden, see these people. ये लोग 2-3 दिन से मुझे दिख रहे हैं एक ही सेम जगह पे राजौरी के आसपास। और इन लोगों को, ये महाराष्ट्र के रहने वाले बताते हैं अपने आप को, इन लोगों को पैसे चाहिए होते हैं। ये कहते हैं हमें घर जाने के लिए पैसे चाहिए और इनको कहीं नहीं जाना है। ये रोज़ एक ही जगह पे खड़े होते हैं और सबसे पैसे मांग रहे होते हैं। तो प्लीज़ कोई भी इन्हें पैसे मत देना। इन्होंने ये बिज़नेस बना लिया अपना।